दोस्तों एप्पल की तरफ से आईफोन 16 लॉन्च हो चुका है बट अभी तक आपको इसके बारे में नहीं पता तो मैं बताता हूँ, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों इसमें 6.1 इंचेस का ओलेड टाइप डिस्प्ले एंड 48 मेगापिक्सल के मेन कैमरा के साथ इसमें 12 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है। गाइज अभी तक इसके बैटरी बैकअप की कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं है बट इसमें 7.5 वाट का वायरलेस चार्जर दिया हुआ है। दोस्तों इस स्मार्टफोन के बारे में आपकी क्या ओपिनियन है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।